हेलो फ्रेंड, आज मैं मात्र 1 मिनट का टाइपिंग टेस्ट सोनमा टाइपिंग एक्सपर्ट ऐप पर देने वाला हूं। तो चलिए इस टेस्ट को स्टार्ट करते हैं और देखते हैं कि अपना टाइपिंग स्पीड कितना निकल कर आता है। हमारा नेट टाइपिंग स्पीड 76 वर्ड पर मिनट निकल कर आया है और एक्यूरेसी 100%।